है शिवाली केसरवानी रूपसी ब्यूटी पार्लर, बाडा रोड, चाक घाट, काशी मार्केट में हमारा पार्लर है। हमारे यहाँ सभी प्रकार के सुविधा आपको मिलेगी। मेकअप से लेके हेयर स्पा, फेशियल, थ्रेडिंग, कटिंग और मेकअप में हर एक तरह का मेकअप, 3D मेकअप, HD मेकअप, ब्राइडल मेकअप, फेशियल, हर एक चीज़ हमारे यहाँ, हेयर स्टाइल जैसा भी आप चाहेंगे। और हमारे यहाँ ट्रेनिंग भी दी जाती है। हमारे यहाँ प्राइवेट भी ट्रेनिंग दी जाती है और गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट है हमारे यहाँ वो है दीप जन कल्याण समिति सेवा। जो लड़कियाँ गांव से हैं या कम पैसे हैं उनके पास, जिसको दिक्कत होती है पार्लर सीखने में, जैसे कि हाई फाई लोग रहते हैं, काफ़ी हाई फाई पैसे ले लेते हैं, तो इसलिए हमारे यहाँ समिति है, 1600 रुपये में उन्हें सिखाया जाएगा फुल कोर्स। और हमारे यहाँ जो समिति से आपको सर्टिफिकेट मिलेगा वो आप कहीं पे भी जाकर जॉब कर सकते हैं उस समिति को दिखा के। वो गवर्नमेंट, फुल गवर्नमेंटेड रहेगी और हमारे यहाँ गवर्नमेंट का जॉब के लिए सबसे अच्छा।